गूगल पे जाने के बाद आपको वहाँ पर सर्च करना है माई इंस्टेंस। उसके बाद पहली जो लिंक दी होगी उस पर क्लिक करो। उसके बाद आपको बहुत सारे वैसे इफेक्ट वहाँ पर देखने को मिलेंगे। क्लिक करके उसको चेक कर सकते हो और उसको सिंपली डाउनलोड करने के लिए उस पर नीचे जो नेम दिया उस पर क्लिक करो। उसके बाद आपको यहाँ पर डाउनलोड MP3 का ऑप्शन आएगा।